is our second part of the chapter 12 sum. In our previous video we have understood what is sound, how sound propagates, and we have also seen the sound need a medium to travel, which can be solid, liquid or gas. And in this video we are going to study about the few topics of the sound. The first one is sound waves are longitudinal waves. Now generally waves are of two kinds, longitudinal waves and transverse waves. We can say that sound waves are longitudinal waves because of the some reasons. So what are the longitudinal waves? Suppose if any wave is going to travel and a particle of that wave is also going to travel in the same direction and parallel to each other. What I am trying to say? Suppose this is again a speaker. यहां से पूरे साउंड वेव्स निकल रहे हैं. सो व्हाट इज गोइंग टू हैपन, जो साउंड होगा वो इस तरफ जाएगा और जो एयर पार्टिकल्स होंगे जिसकी वजह से साउंड आगे जा रहा है वो भी इस तरफ जाएंगे. सो द पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम एज वेल एज द साउंड वेव्स आर गोइंग टू गो इन द सेम डायरेक्शन एंड दे आर गोइंग टू बी पैरेलल टू ईच अदर. बिकॉज ऑफ दिस प्रॉपर्टी दे आर नोन एज इन लॉन्गिट्यूडनल वेव्स. अगेन आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन इट. As I said, suppose these are the different layers of this air. Air की different layer है. यहाँ से इस तरीके से हमने पढ़ा था last video में कि energy transfer होती है इस तरीके से. So if energy is transferred in this way, obviously sound waves are going to go in this way. अगर sound wave इस तरफ जा रही है तो air भी इसी तरफ जाती है. Because air और sound wave दोनों एक ही direction में जा रहे हैं, therefore they are known as longitudinal waves. So sound waves are always traveling in parallel with the particles of that particular medium. Now inverse of this is transverse waves. In transverse waves, particles and wave are perpendicular to each other. Example, suppose you are going to throw the stone in a pond or a lake. आपने किसी pond में stone नीचे की तरफ फेंका, तो होता क्या, जो pond होता है उसमें इस तरीके से आपकी वेव्स जनरेट होती है. यू हैव सीन दिस काइंड ऑफ वेव्स. अगर आप स्टोन में या कैसी में पत्थर फेंकेंगे तो इस टाइप से वेव्स जनरेट होती है. सो हियर यू कैन सी दैट दीज आर पैरेलल टू ईच अदर. बिकॉज ऑफ दिस रिलेशन ऑफ पैरेलल दे आर नोन एज ट्रांसवर्स वेव्स. लाइट मींस लाइट इज अ काइंड ऑफ ट्रांसवर्स वेव. यहां पर मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, दैट इज ऑल्सो काइंड ऑफ ट्रांसवर्स वेव्स. सो अगर पैरेलल है तो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स, and if perpendicular hai then it is transverse waves. So that's the only important thing to keep in your mind for this particular topic. Now here we are going to see the characteristic of a sound waves. Now sound waves are having a lot of characteristics. As you can see I have written wavelength, frequency, amplitude, timbre, speed, time period, pitch as well as intensity. Let us start first with the wavelength. Let us see the wavelength. Now what is wavelength? Suppose I am drawing the sound wave in a kind of a graph. So sound wave will be going to look something like this. All of these things, जो ऊपर की तरफ ग्राफ है, that is known as crest. और नीचे की तरफ है वो ट्रफ. ऊपर आएगा तो क्रेस्ट बोला जाता है, नीचे आता है तो ट्रफ बोला जाता है. ओके, नाउ दिस इज एन नॉर्मल. ये जो है ये नॉर्मल है, बीच में जो लाइन है ना, दिस सेंटर लाइन इज नोन एज नॉर्मल. सो द डिस्टेंस बिटवीन टू सक्सेसिव क्रेस्ट और द डिस्टेंस बिटवीन टू सक्सेसिव ट्रफ, जो डिस्टेंस है दोनों क्रेस्ट के बीच में, दिस डिस्टेंस बिटवीन दैट इज नोन एज वेवलेंथ. वेवलेंथ का जो ऐसा यूनिट होता है दैट इज मीटर, बिकॉज डिस्टेंस है तो ऑब्वियसली मीटर में काउंट होगा. एंड सिंबल इज गोइंग टू बी लैम्ब्डा. सिंबल क्या होगी? लैम्ब्डा. सो दिस इज अबाउट द वेवलेंथ. सो अगेन इफ आई मेक इट अगेन इन अ लिटिल बिट बिगर वे, सपोज ये साउंड वेव है तो ये जो डिस्टेंस होगा, इफ आई एम जूमिंग इट, दिस डिस्टेंस इज नोन एज वेवलेंथ. Now let us see what is the another characteristic of a sound wave. Another is the frequency. Frequency in a simple language is a thing, and how many times
a sound wave is going to pass a particular thing in a given time. मतलब एक given time में frequency कितनी बार उस particular point को pass करेगी. For an example, suppose अगर मैंने एक point रखी है, ठीक है? Unit time होता है 1 second. Unit time is always 1 second. And frequency यहाँ से 1 second में 30 times जाती है. तो इसकी जो भी हमें frequency आएगी, उसका unit मतलब आएगा आपके पास आंसर आएगा 30. The unit of the frequency is known as hertz. Units of frequency is hertz. Hz. Capital H, capital Z is the symbol for the hertz. So frequency simple way में क्या होता है? एक point में से कितनी बार wave pass होता है in unit time? That is a frequency. Very simple over there. Now next one is time period. Time period I will say is a time which is taken by the one complete oscillation to complete. अब one oscillation क्या होता है? अगेन आई एम ब्लोइंग द साउंड वेव. जहां से स्टार्ट किया क्रैश, यहां से लेकर यहां तक उसका एक ऑसिलेशन हुआ. तो एक ऑसिलेशन करने में उसको जितना टाइम लगता है उसको अपने क्या बोलते हैं? टाइम पीरियड. टू कंप्लीट वन ऑसिलेशन दैट टाइम इज नोन एज अ टाइम पीरियड. इसको आप टी से डिनोट करेंगे, कैपिटल टी. अपने इसको इस तरीके से फॉर्मुला में लिखते हैं, बी इज इक्वल टू 1/T over here. Okay, so this is n, v is equal to 1/T. Here we can give frequency. So apne time period dekha. Next one is amplitude. Next one is amplitude. Now what is amplitude? Again let me draw the sound wave. This over here, what we have seen was the wavelength. ये हमने wavelength देखा. But this distance, the distance from normal to the highest point of the crest, the distance from normal to the highest point of the crest is known as amplitude. Now why am I going to say amplitude? Simply because amplitude is for the loudness. एम्पलीट्यूड हमको बताता है कितना लाउडनेस है, और लाउडनेस डायरेक्टली कनेक्टेड होती है कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी आप साउंड में देते हैं. एंड दैट इज शोन ओवर हियर कि ग्राफ कितना ऊपर जाता है. तो जितना ज्यादा ग्राफ ऊपर जाएगा उतना ज्यादा एनर्जी होगी एंड उतना ज्यादा लाउडनेस आएगा. देयरफॉर द डिस्टेंस बिटवीन नॉर्मल टू द अपर पॉइंट ऑफ द क्रैच इज नोन एज एम्पलीट्यूड. सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस मच ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स व्हिच आई हैव सीन राइट नाउ. वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, amplitude, time period. Now we are going to move on the next one, which is pitch. अब हम pitch की बात करते हैं. Now what is a pitch? If we talk about the pitch, pitch is like sound कितना पतला है या sound कितना मोटा है. Now आपके पास एक particular time available है, उसमें sound waves pass हो रहे हैं. Here you can see one difference between these two graphs. If I am having the same time, this sound wave is traveling little bit slower, so its frequency will be low and its pitch will be low. But over here, the frequency is high and its pitch is high. So this kind of diagram is known as low pitch sound, and this kind of diagram or the graph is known as high pitch sound. तो इस टाइप को आप पिच बोलते हैं. समटाइम्स वी आल्सो कॉल इट इन आवर नॉर्मल लैंग्वेज के आवाज कितनी पतली है, आवाज कितनी मोटी है. दैट इज एन पिच. नाउ लेट अस मूव ऑन द नेक्स्ट वन व्हिच इज टिम्बर. नाउ व्हाट इज टिम्बर? टिम्बर इज आल्सो नोन एज द क्वालिटी ऑफ द साउंड. नाउ व्हाट इज द क्वालिटी ऑफ द साउंड? सिंपल वे क्वालिटी ऑफ साउंड ये आपको बताता है कि हम कितना अच्छे से साउंड को पहचान सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, if your parents are calling you, like if your mother, if your father, or some kind of relatives, which can be your brother or sister also, अगर वो आपको बुलाते हैं तो यू कैन टू नो कि हाँ मेरे मदर बुला रहे हैं. उनकी आवाज से आपको पता चल जाता है. दैट इज अ क्वालिटी ऑफ साउंड जो डिपेंड करता है पिच पे.
वो अपने अलग अलग आवाज से भी अगर आपको बुलाते हैं, सपोज योर मदर इज टू एक्साइटेड, योर मदर इज टू मींस हैविंग फियर और समथिंग, वेरी सैड साउंड, मम्मी का साउंड एक्साइटमेंट वाला है, एंग्री वाला है, सैड वाला है, आपको तीनों पता चल जाते हैं जस्ट उसकी आवाज सुन के. दैट इज अ क्वालिटी ऑफ साउंड, दैट हाउ यू आर गोइंग टू रिस्पॉन्ड ओवर देयर. आपको कैसे सुनाई देते हैं और आप किस तरीके से उसको रिस्पॉन्ड करते हैं कि हाँ इसमें साउंड में आपको एक्साइटमेंट महसूस हो रही है, इस साउंड में हमको सैडनेस महसूस हो रही है, इस साउंड में हमको सीरियसनेस महसूस हो रही है. एक पर्टिकुलर इंसान के डिफरेंट डिफरेंट पिचेस होना पॉसिबल है. नेक्स्ट वन इज स्पीड, स्पीड ऑफ दिस साउंड. नाउ स्पीड वी ऑलरेडी नो व्हाट इज द स्पीड, हमने चैप्टर 8 में पढ़ा था. स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, वी नो दिस फॉर्मूला ऑलरेडी. यहां पे अपने इसको स्पीड को u की तरह लिखेंगे एंड d इज लैम्डा बिकॉज वेवलेंथ, t इज द t. नाउ हमने इससे पहले t की फॉर्मूला पढ़ी थी व्हिच वाज v इज इक्वल टू 1 अपॉन t, वी हैव सीन दैट फॉर्मूला. सो इफ आई गोइंग टू पुट दिस फॉर्मूला, सो व्हाट आई एम गोइंग टू गेट, u इज इक्वल टू लैम्डा इनटू v. सो दिस फॉर्मूला इज गोइंग टू बी द फॉर्मूला फॉर द स्पीड ऑफ दिस साउंड. मतलब आपके यहां से क्या उनसे फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है और उसकी वेवलेंथ कितनी है. विद द हेल्प ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड द वेवलेंथ यू कैन फाइंड द स्पीड ऑफ द साउंड. सो दिस विल बी फॉर्मूला फॉर द स्पीड ऑफ द साउंड. सो वी हैव सीन द स्पीड आल्सो. सो द लास्ट कैरेक्टरिस्टिक इज इंटेंसिटी. नाउ व्हाट इज इंटेंसिटी, समटाइम्स वी यूज वर्ड इंटेंसिटी एंड द लाउडनेस इंटरचेंजेबल. हम लाउडनेस और इंटेंसिटी को बहुत बार इंटरचेंज करके यूज करते हैं पर जनरली दे आर हैविंग डिफरेंट प्रॉपर्टी. फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक स्पीकर हैं जिसपे म्यूजिक चला रहे हैं अराउंड द वॉल्यूम ऑफ 80, आपके दूसरी जगह दो स्पीकर हैं, दोनों पे आपने सॉन्ग साथ में चलाया है, वॉल्यूम इज 40, दोनों का वॉल्यूम कितना है 40. अब ऑब्वियसली वॉल्यूम तो सिंगल स्पीकर का ज्यादा है लेकिन ज्यादा साउंड सुनाई कहां से देगा जहां दो स्पीकर है, बिकॉज दो स्पीकर हैं तो ज्यादा अमाउंट ऑफ साउंड आपके पास आ रहा है. दैट इज इंटेंसिटी, अमाउंट ऑफ अ साउंड, काइंड ऑफ अमाउंट ऑफ अ साउंड, दैट विल बी द इंटेंसिटी ऑफ द साउंड. सो ओवर हियर आई हैव कंप्लीटेड ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स व्हिच इज गिवन इन योर टेक्स्टबुक फॉर द साउंड. इफ वी जस्ट रिकॉल व्हाट वी हैव सीन, देन वी हैव सीन दैट साउंड इज लॉन्गिट्यूडनल वेव बिकॉज दे आर पैरेलल टू द कंप्लीट पार्टिकल्स एज वेल एज वेव. Then we have seen a lot of characteristics about sound waves. We started with the wavelength. Wavelength was the distance between two successive crests or the two successive trough. After that, we have seen the frequency, which is in sympathy how many times a sound wave is going to pass to a particular point in unit time. Amplitude is the highest distance between the normal and to the crest. That was the amplitude. After that, we have seen the timbre. Then timbre symbol में भी क्या था, quality of the sound, sound की quality क्या होती है, speed, we have taken out the proper formula for the speed, you have seen what is sign here, then complete oscillation take the time, pitch, किस तरीके से आपकी pitch low या high होती है, that and last was the intensity. So I have completed my video over here. If you have any doubt regarding this video, we will solve in our online session. Till that, goodbye to all of you, be safe at your home.